हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। ये गाड़ी टोयोटा इनोवा है और इसके मीटर में एबीएस का लाइट शो कर रहा है और एक ईयर बैग का लाइट शो कर रहा है। तो ईयर बैग का जो लाइट है वो है स्पायरल केबल का, नॉक स्प्रिंग का, और जो एबीएस का है वो मैं आपको स्कैन करके इसका क्या प्रॉब्लम आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो मैंने स्कैनर कनेक्ट कर लिया है। अभी टोयोटा में जाके स्कैन कर लेता हूँ फटाफट और आपको इसका फॉल्ट बता देता हूँ, एबीएस लाइट क्यों आया करके। तो ये है इसका फॉल्ट कोड C0200, फ्रंट स्पीड सेंसर राइट सर्किट, यानी आगे का राइट है। और ये फॉल्ट जो है करंट में है, तो हो सकता है ये फॉल्ट एक आध बार क्लियर हो जाएगा। और आपका इसमें डाटा दिखा देता हूँ, लाइव डाटा। तो रीड डाटा स्ट्रीम में जाके चारों व्हील का स्पीड चेक करते हैं। ये फॉल्ट क्लियर हो जाता है, बाद में चलने के बाद फिर से फॉल्ट शो करने लगता है। तो मैं आपको पहले चला के दिखाता हूँ और फिर ये क्लियर करके भी बताता हूँ मैं। तो अभी इसमें से सेलेक्ट कर लेते हैं इसका व्हील स्पीड। तो मैंने चारों व्हील का स्पीड सेलेक्ट कर लिया और अभी इसका डाटा देखेंगे। तो अभी 00 बता रहा है और अभी गाड़ी को चलाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैं गाड़ी चला रहा हूँ। मेरा स्पीड अभी 7 के आसपास है, 7-8 के स्पीड। और एक बाकी 3 में रीडिंग बता रहा है और एक में नहीं बता रहा है। जो फ्रंट राइट व्हील स्पीड सेंसर है उसका रीडिंग नहीं बता रहा है, 0 बता रहा है। ये कब बताएगा? मैं ये जब गाड़ी का स्पीड थोड़ा बढ़ाऊंगा। ये देख सकते हैं अभी स्पीड मैंने बढ़ाया, 15 के ऊपर गया जब इसका रीडिंग लेना चालू कर दिया। और जैसा मैं स्लो कर दूंगा 0 हो जाएगा। तो ये है इसमें प्रॉब्लम। और ये क्यों हो रहा है, इसका रीज़न क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी एक बार इसका फॉल्ट कोड है वो भी क्लियर करके दिखाता हूँ और उसके बाद में फिर से गाड़ी चला के दिखाता हूँ, फिर से ये फॉल्ट कोड आ जाएगा। तो जाते हैं बैक और अभी लाइट शो कर रहा है और क्लियर फॉल्ट मेमोरी। ये देख सकते हैं लाइट चला गया और क्लियर हो गया है। यहाँ देखेंगे नो DTC, कुछ भी फॉल्ट नहीं है। और फिर मैं गाड़ी चलाऊंगा, लाइट शो करना चालू हो जाएगा। तो फिर से मैं रीड डाटा स्ट्रीम में जा कर के एक बार फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ स्पीड, व्हील स्पीड। अभी भी 0 है, 5 के स्पीड में 0 बता रहा है। इसका रीडिंग यानी 10 के ऊपर जा रहा है स्पीड गाड़ी की। उसके बाद में इसका रीडिंग चालू हो रहा है। लाइट तो अभी नहीं आ रहा है, लेकिन ज़्यादा गाड़ी चलाने के बाद में ये लाइट वापस से शो करेगा। तो ये है इसमें प्रॉब्लम। तो मैंने इसका आगे का टायर खोल लिया राइट साइड का, और इसमें ये है आपका सेंसर, व्हील स्पीड सेंसर। और सेंसर में अगर कचरा आ जाता है, कैसे मैग्नेटिक रहता है ये, तो उसके अंदर अगर डस्ट वगैरह चिटक जाएगा तो ये रीडिंग देने में प्रॉब्लम आएगा इसको। और दूसरा क्या होता है, अगर कभी ये सेंसर खोला होगा और ठीक से इसको बिठाया नहीं होगा
तो भी ठीक प्रॉपर तरीक़े से इसका जो मैग्नेटिक है वो काम नहीं करता और रीडिंग में प्रॉब्लम आता है। तो मुझे थोड़ा इसमें गैप दिख रहा है, यहाँ पे ये देखेंगे तो यहाँ पे गैप दिख रहा है थोड़ा, यानी ये ठीक से अंदर गया नहीं है। अगर ठीक से अंदर नहीं जाएगा तो जो व्हील रहती जो इसको रीड करता है वो ठीक से रीड नहीं कर पाएगा और ये जो स्पीड है वो प्रॉपर तरीके से दिखाएगा नहीं। तो अभी इसको खोलते हैं और क्लीन करके अच्छे तरह से बिठा करके फिर से एक बार टेस्ट ड्राइव लेते हैं। तो ये सेंसर ज़्यादा गंदा दिख रहा नहीं है, सिर्फ प्रॉब्लम यही था कि ये ठीक से बैठा हुआ नहीं था, उसकी वजह से ये प्रॉपर तरीके से रीडिंग दे रहा नहीं था। तो अंदर गियर जो है जो इसको रीड करता है वो भी क्लीन है, उसमें भी ज़्यादा कुछ गंदा दिख रहा नहीं है। और ये मैग्नेट है, ये देख सकते हैं ये मैग्नेट है, तो यहाँ भी ज़्यादा गंदा नहीं है। यहाँ पे कभी कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा गंदा यहाँ पे बैठ जाता है, जो डस्ट पार्टिकल वगैरह रहती है तो वो बैठने के बाद में क्या होता है ये रीडिंग ठीक से देता नहीं। तो अभी मुझे इसको अच्छे से यहाँ पे क्लीन करके, ये देख सकते हैं यहाँ पे ज़्यादा गंदा हो गया है तो मट्टी वगैरह भर गया, ये ठीक से बैठा नहीं था। तो इसको क्लीन करके बिठा के और फिर से एक बार इसको टेस्ट ड्राइव लेते हैं। जहाँ तक मुझे लग रहा है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, तो एक बार स्प्रे मार के अच्छे से क्लीन कर लेते हैं और इसको अच्छे से बिठा देते हैं। अब चलता है वो, रिंग से कुछ इतना ये नहीं है, बस सिर्फ अच्छे से बैठना चाहिए। नहीं, रिंग नहीं बैठ रहा है। ठीक है, ये रिंग चेंज कर दो। तो ये रिंग की वजह से बैठा नहीं है, पहले कभी खुला होगा और रिंग ये बड़ा हो गया है और मैंने स्प्रे मारा भी तो थोड़ा और बड़ा हो गया, उसकी वजह से क्या हो रहा है सही से ये बैठ नहीं पा रहा है। तो इसका रिंग चेंज कर देते हैं और फिर बिठाते हैं। मैंने दूसरा रिंग चेंज कर दिया इसका और अभी फिटिंग करते हैं। तो अभी अच्छे से प्रॉपर बैठ जा रहा है ये, और इसके नट लगा के टाइट कर देते हैं। तो अभी जो गैप दिख रहा था पहले वो अभी गैप नहीं है, इसमें प्रॉपर तरीके से बैठ गया, कोई भी गैप नहीं दिख रहा है। तो व्हील लगाते हैं और एक टेस्ट ड्राइव वापस से ले लेके इसका रीडिंग चेक कर लेते हैं। तो मैंने फिर से इसका स्पीड सेलेक्ट कर लिया चारों व्हील का, और एक बार वापस से इसको ट्रायल ले करके चेक कर लेते हैं क्या रीडिंग दे रहा है ये। तो अभी देख सकते हैं स्लो में जैसा मैं गाड़ी उठा रहा हूँ, अभी मैंने ब्रेक मारा, अभी गाड़ी को आगे ले रहा हूँ, ये देख सकते हैं अभी चारों का रीडिंग एक साथ आ रहा है, कोई आगे पीछे नहीं है और स्लो में रीडिंग दे रहा है। अभी ये देख सकते हैं पहले फ्रंट राइट का था वो 0 रहने का रीडिंग, और जैसे 12-14 का स्पीड पकड़ने के बाद में इसका स्पीड बताने का, तो अभी जो स्लो का प्रॉब्लम था रीडिंग नहीं देने का वो सॉल्व हो गया। सिर्फ सेंसर को हमने क्लीन करा और इसमें जो स्पीड का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। और अभी इसका जो ABS का लाइट आ रहा था वो भी नहीं आएगा,